हाँ जी, आप इनकी क्या कंसर्न के लिए आए थे मेरे पास? इसको एलर्जी थी पहले। हाँ। और मतलब बार बार हर महीने फीवर आना, और ज़रा सा क्लाइमेट चेंज होता और इसको सर्दी खांसी फ्रीक्वेंटली होती थी। ठीक है, तो यहाँ से ट्रीटमेंट किया, उसके बाद से क्या चेंज लगा आपको? उसके बाद से चेंज तो आया है, जैसे अब इतना फ्रीक्वेंटली नहीं आता होता है, इसको हो रहा है पर कम है। ठीक है, तो पहले आप जब कैसे कोई कंसर्न इनको होती थी तो उस वक्त क्या करते थे आप उसके लिए? एलोपैथी इलाज। अच्छा, और तो इसका जब से इनहेलेशन चालू था, यहाँ आने के बाद इनहेलेशन बंद। इनहेलेशन में क्या चीज़ यूज़ करते थे? बुडेकोट। अच्छा, वीडियोकॉट यूज़ करते थे। हाँ। तो जब से यहाँ पे ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ पिछले 1 महीने में, तब से आपने कितनी बार यूज़ किया वीडियोकॉट? 0। एक बार भी यूज़ नहीं किया। उसके बिना भी शी इज़ डूइंग फाइन। तो यहाँ जब की से महीने भर मेडिसिन में, से इफेक्ट आया। अच्छा, जब से मेडिसिन से यहाँ से गई हैं उसके बाद से आपने यूज़ नहीं किया है, बट आपको लग रहा है कि शी इज़ डूइंग बेटर? या आपका क्या कहना है सर? सही लग रहा है एकदम। ठीक है, तो लगता है कि होम्योपैथी दवाइयाँ काम करती हैं? बिल्कुल डेफिनेटली कर। इससे पहले चलिए। नहीं लगता था, पर यहाँ आने के बाद हमको लगता है कि नहीं, ये चलिए, बढ़िया है। इफेक्टिव है। ठीक है, थैंक यू सो मच।